ख्वाबों में सिमटता सा शहर मेरा, ख्वाबों में सिमटता सा शहर मेरा, मैं और तुम उसमें भी कहीं दूर है। ख्वाबों में सिमटता सा शहर मेरा, मैं और वो उसमें भी कुछ दूर है। लगता है वो मोहब्बत का नशा करते हैं कि उनकी आंखों में क्या नूर है। धड़कनों से मेरी वो शायद वाकिफ नहीं, धड़कनों से मेरी वो शायद वाकिफ नहीं, उन्हें तो बस अपने सवारे हुए बदन पे गुरूर है। धड़कनों से मेरी वो शायद वाकिफ नहीं, उन्हें तो अपने सवारे हुए बदन पे गुरूर है। और भला क्यों ना हो गुरूर, उन्हें हमें काटा वो एक फूल है। तो अगला जो एक और शेर है जो मेरी पोएम से कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिलेट करता है, तो वो कल ही लिखा था कि इस पोएम से पहले सुनाऊंगा। कुछ इस कदर मैं तेरे लिए खुद में मयसर हूँ, मयसर होता है अवेलेबल। कुछ इस कदर मैं तेरे लिए खुद में मयसर हूँ, जैसे मोहब्बत का इश्क की गली में होना। तो गाइस स्टार्ट कर दूंगा अपने पोएम, आई मीन स्टोरी टेलिंग, जो भी आप ठीक समझो टाइटल दे सकते हो। ये उस रोज का किस्सा है जिससे पहले कभी मैंने खुद को इश्क के लिए मयसर नहीं किया था, ना देखा था ना जाना था। पर जब जिंदगी मुतजा होकर मुसलसल इस्तिजार की रिवायत बन जाए तो क्या कहा जाए जनाब। खैर, एक रोज जमाने की मैं कहीं से जा रहा था, ना जाने क्या सोच रहा था, तभी कुछ हुआ और उसी रोज जमाने के मैंने इश्क की गली से इश्क को गुजरते हुए देखा। गुमसुम चुपचाप सा मुस्कुराता हुआ वो जा रहा था, अपने बालों को हाथों से समेटे हुए शर्माते हुए बस जा रहा था। वो उसकी आंखों का मस्कारा, घने लहराते खुले बाल, वो जो उसके होठों की लाली जो कहीं ना कहीं उसके गालों पर निकल रही थी। वो कहते कि लाइक लड़की जब ब्लश करते तो उसके गाल लाल हो जाते, तो उसके लिए दो लाइनें हैं कि वो जो उसके होठों की लाली जो कहीं ना कहीं उसके गालों पर निखर रही थी, और उसकी लाली के पीछे उसकी छोटी सी मंद मुस्कान खूबसूरती का लिबास ओढ़े बस जा रही थी। उसे न जमाने का डर था ना उस दौर की परवाह। और भला होता भी क्यों, इश्क को भला जालिम किसी का डर थोड़ी है। खैर, चलते हुए किस्सा कुछ आगे बढ़ा, उसकी इश्क की झुकी नजरें कुछ ऊपर उठी और मुझे देखा, मानो सब थम सा गया। बिल्कुल शांत मेरी नजरें इश्क से बेपना होती, तब तक देर हो चुकी थी और हादसा भी जुस्त जो होकर आगे बढ़ चला था, मैं भी चलता रहा। मेरी नजरें उस इश्क से बेपना होती, तब तक देर हो चुकी थी और अब हादसा भी जुस्त जो होकर आगे बढ़ चला था, तो मैं भी चलता रहा। और उसके करीब से जो ही गुजरने को हुआ, अचानक मैं लड़खड़ाया और वहीं जा गिरा। तो सिलसिला कुछ यूं बना कि पहले उसके इश्क में गिरा और फिर इश्क की उस गली में। खैर, इश्क कुछ रुका, मुझे देखा, शर्माया और खिलखिलाया, हंस दिया और आगे चलने लगा। मेरी निगाहें बस उसकी तरफ थी, जिसमें मैं शायद संभलना भूल गया और यूं लगा मेरी निगाहें बस उसकी तरफ थी जिसमें मैं शायद संभलना भूल गया और लगा मानो कि इश्क न करने का सिलसिला भी अब टूट गया। और उसकी तरफ से निगाहें हट ना सकी और तब तक न हटी जब तक वो उस गली के कोने से जहां गली खत्म होती है वहां से निकलकर मेरी नजरों से ओझल ना हो गई। उसके ओझल होते ही जो मैं उठने को हुआ, तभी एक सज्जन मौलाना ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और धीमी आवाज में बोले, उठिए जनाब, ये इश्क की गली है, यहाँ अक्सर ऐसे हादसे होते रहते हैं। मैं उठा और वहां से जाने लगा, पर उस इश्क की मुस्कुराहट मेरे सामने से ना हटी। और उस दिन मैंने जाना कि इश्क के लिए मयसर होने में भी कुछ अपना ही मजा है, कि जो इश्क है जो उल्फत के बिखरे लम्हों में है वो किसी और इश्क में नहीं। उन कुछ लम्हों के बाद मैं कभी दोबारा उस इश्क की गली में ना गया, क्योंकि अक्सर इश्क को इश्क से मिलकर बर्बाद होते देखा गया है। शायद मुझे इश्क हासिल तो हो जाता, पर वो उल्फत के इश्क का एहसास शायद कहीं खो जाता।
कि मेरे कहने का मतलब सिर्फ ये है कि वो इश्क है बर्बाद हो जाता। आज भी मैं उस इश्क की गली की यादें मेरे जहन में मुझे याद आती है और कलम स्याही कागज से इश्क मोहब्बत की इनायत बन जाती है। और बस अक्सर यही सोचता हूँ कि किसी का तो इश्क वहां मुकम्मल जरूर हुआ होगा, और बस यही सोचकर मुस्कुराता हूँ। थैंक यू सो मच गाइस।